तो गाइज़ ये मेरे पापा की बाइक है जिसका जो टायर लगा था पहले वो था 80/100। तो ये है होंडा की शाइन 125। ये 2022 की मॉडल है, सॉरी 2023 का मॉडल है। और इसका जो टायर साइज़ आता है ना 80/100, बहुत ही पतला था और चलाने में उतना मज़ा भी नहीं आता। ग्रिप बहुत कमज़ोर लग रहा था, स्पीड भगाने में गाड़ी लहराती थी। तो मैंने टायर इसमें चेंज करा दिया और लगा दिया 100/80 की। इसको लगाने के बाद बता रहा हूँ, मतलब अभी वीडियो में बाद बना रहा हूँ, इसकी स्टेबिलिटी काफ़ी इंक्रीज़ हो गई है। माइलेज में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा है, नॉर्मल 1-2 किलोमीटर का फ़र्क पड़ा होगा, बट चलाने में क्या ही आपको मज़ा आएगा। आपको इस कितना भी स्पीड चला लो वो गाड़ी एकदम स्टेबल रहेगी। छोटे मोटे गड्ढे तो आपको पता भी नहीं चलेगा। ये जो आप देख रहे हैं ये है 100/80। ये मैंने लगवाया है TVS का, ये है 1800 रुपये का फिटिंग करने के बाद। और मेरे पास एक और गाड़ी है वो SP 125, उसको मैंने लिया 2020 मॉडल, उसको भी मैं चेंज कराने वाला हूँ। पहले मैं साइन में लगवा के देखा हूँ क्योंकि इसका टायर बहुत पंचर हो गया था। देखिए SP कितना पतला है।